अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम सौरेहा है और आज मैं अनबॉक्स और असेंबल करूंगी 3D वुडन बॉल क्लॉक फ्रॉम दराज.pk। तो लेट्स गो। मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी लग रही थी ये क्लॉक और स्पेशली बहुत ज़्यादा अफोर्डेबल प्राइस में जो है वो आई है। और इसके साथ साथ हल्कुल्लाहो अनेमल वकील का स्पीकर भी आया है जो कि बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल और एस्थेटिक लग रहा था। आगे आप देखिएगा वीडियो में कि वो कितना अच्छा लग रहा है वॉल के ऊपर।